सभी भाइयों को राम राम। ये देखिए जी, दूसरे ब्यांत की जोटी खरीदी है, 4 दांत। नीचे की क्वालिटी देखिए जोटी के, बिल्कुल मुट्ठी का। चारों कोणों पे अलग अलग थन है और पीठ पुट्ठे की चौड़ाई देखिए, बिल्कुल बैक का आर्डर है जी, पूरा चौड़ा। अभी खीस से खाली में 12 किलो दूध से स्टार्टिंग है। ये भाई जबलपुर से पहुँचे हैं, अपने पास इन्होंने खरीदी है 1,42,000 रुपये की। ये देखिए जी, बच्चा भी आप भाई देख सकते हो, बिल्कुल 3-4 दिन की ब्याई में 12 किलो दूध तैयार है। 15-16 किलो दूध आराम से निकालेगी जोटी। राज डेयरी फार्म से सेल होके ये जबलपुर जाएगी, मध्य